the punishment of the criminals after describing the condition of the people of Jahannam, condition of the people of Jannah, Allah Ta'ala talks about those condemned to Jahannam. Allah Ta'ala will tell them, وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, separate yourselves today, O you criminals. Although they may have lived with the Mu'mineen in the world, and they may stand up with them after emerging from their graves, Allah Ta'ala will command them to separate from the Mu'mineen, because their destination will be different. Hazrat Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala once spent the entire night repeating this verse in his Nafal Salah, وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. He was concerned because this announcement will be most crucial and will determine whether people will be in Jannah or in Jahannam. The limbs of the sinners will testify against them. Further describing the torment of the kuffar on the day of Qiyamah, Allah Ta'ala says, on this day we shall seal their mouths, their hands will speak to us, and their legs, feet will testify to what they earned. Allah says in Surah An-Nur, the day when their tongues, their hands, and their feet will testify against them with regard to what they did. وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, الگ ہو جاؤ آج کے دن اے مجرموں. تو قیامت کے دن جب سب اٹھیں گے, قبروں سے تو اکٹھے ہی اٹھیں گے, ہو سکتا ہے کئی جگہ پہ قبریں بھی اکٹھی ہوں, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سب کے سب جو ہیں وہ ایک ہی جگہ پہ جمع ہوں گے تو اکٹھے ہی ہوں گے. لیکن یہ ہے کہ مسلمانوں کے ہاتھ جو ہیں وہ اور اعضاء جو ہیں وہ چمکتے ہوں گے قیامت کے دن, یہ جو ہیں ان کے چہرے کالے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا الگ الگ ہو جاؤ, تو قیامت کے دن الگ الگ کر دیا جائے گا. جن کے پاس نور ہے ان کو الگ, اور جن کے پاس نور نہیں ہے ان کو الگ کر دیا جائے. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائیں گے الم آہد الیکم, کیا میں نے تم سے وعدہ نہیں لیا تھا؟ تو اللہ نے تو وعدہ نہیں لیا, ایسا تو کوئی ہم نے نہیں پڑھا کہ مکہ کے کفار ایک جگہ اکٹھے ہوئے ہوں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو خطاب کیا, ایسا تو نہیں ہے. تو یہ یاد رکھیے گا, اللہ تعالیٰ نے برین کے اندر ڈال دیا ہوا ہے, جب بھی پہلی دفعہ کوئی گناہ کرتا ہے, کوئی بھی ہو, وہ مسلمان ہے یا دوسرا ہے, اس کا ضمیر اس کو چبھوتا رہتا ہے. لیکن کافر جو ہے وہ پھر بند ہو جاتا ہے چبھونا, مسلمان کو اینڈ تک چبھوتا رہتا ہے. اس لیے یاد رکھیے گا, کوئی بھی جرم کرتا ہے, وہ جرم ایک دفعہ اندر سے اس کو آواز آتی ہے, پھر وہ کیا کرتا ہے, اس آواز کو دبا دیتا ہے. یہ کسی بھی مذہب کا ہو بندہ, وہ خدا کو مانتا ہے یا نہیں مانتا, ایسا سسٹم رکھ دیا اللہ تعالیٰ نے. اب وہ آپ کا طریقہ ہے کہ آپ اس کو پھر آگے مانو یا نہ مانو. یہی وجہ ہے کہ جب آپ بوڑھے ہو جاتے ہو سارے ہی مسلمان ہو جاتے ہیں پکے, کیونکہ وہ چیز تو اندر ہے نا, سارے کے سارے پھر مسلمان ہو جائیں گے. جو چیزیں آدمی نے کرنی تھی پہلے, وہ جو اللہ پاک کہتا ہے وہی وہ کرنے لگ جاتا ہے. کہ وہ ڈال دیا ہے, وہ چلڈرن آف ایڈم, ڈیڈ آئی ناٹ ایمفیسائز ٹو یو دیٹ یو شوڈ ناٹ ورشپ شیطان, کیا ہم نے تم سے وعدہ نہیں لیا تھا کہ تم شیطان کی پوجا نہ کرنا؟ اب تیسرا جو بات یہ ہے کہ ہر قوم کو ان کے جو بڑے ہیں, جو ڈرانے والا ہے, وہ آ کے ڈراتا ہے, دیکھو خواہشات کی پیروی نہیں کرنی, شیطان کے پیچھے نہیں چلنا. ہمارے نبی نے بھی ہمیں بتایا, آدم علیہ السلام کو یہی کہا تھا کہ یہ جو شیطان ہے یہ تیرا یہ دشمن ہے, کھلا دشمن ہے. ان کے ذریعے سے ہم تک بھی بات پہنچ گئی کہ شیطان دشمن ہے, اس نے ہمارے ابا جی کا بے لباس کروایا تھا, یہ ہمارے ابا جی کا دشمن ہے. عجیب بات ہے کہ جو باپ کا دشمن ہوتا ہے نا, تو بیٹا نارمل اس کے ساتھ نہیں بولتا, بیٹا اسے ہٹ کے رہتا ہے. یہ واحد شیطان ہے, ہمارے ابا جی کا اتنا شدید دشمن ہے کہ ہمارے ابا جی اور اما جی کے کپڑے جو ہے اس کی وجہ سے چھینے گئے, اس نے چھین دیے اور وہ جنت سے نکالے گئے, اور ہم واحد اولاد ہیں کہ اسی سے سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں. آپ پوری دنیا میں چیک کر لو
सारे बच्चे वाहिद हैं जो अपने अब्बा आदम अलैहिस्सलाम और अपनी अम्मी अम्मा हव्वा के दुश्मन से प्यार करते हैं सबसे ज्यादा। और आप हैरान हो जाओगे, अब तो शैतान का चर्च भी बन गया है, न्यूयॉर्क में इसकी पूजा भी होती है, जाइए जाके देखिए, गूगल में चेक कीजिए, शैतान के अब तो इबादत का भी बन गए, वहां शैतानों की पूजा होती है, और कई जगह तो पे तो शैतानों की पूजा आज के दौर में भी, मैं कोई जमाना है कदीम की बात नहीं कर रहा, आज के दौर में भी बिना कपड़ों के उसकी जो है वो पूजा की जाती है, आज के दौर की बात कर रहा हूं। तो अल्लाह फरमाता है कि मैंने तो तुमसे वादा लिया था, नबियों के जरिए से पैगाम पहुंचाया था, ईसा अलैहिस्सलाम की आज भी वो जगह मौजूद है, मैं वो जगह देख कर आया जहां शैतान ने आपको गुमराह करना चाहा था, लेकिन बहुत पहाड़ी के ऊपर है, वहां आपको लिफ्ट लेनी पड़ती है, फिर आप जाते हैं वो चेयर लिफ्ट जो। हर नबी ने फिर अपने उम्मतियों को बताया, तो ईसाइयों को भी बताया, यहूदियों को भी बताया, मुसलमानों तक भी बात पहुंच गई है, तो ये आहद के बराबर में आ गई, जब इतनी तकीद की तो आहद के बराबर में आ गई। ऐ बनी आदम, आदम के बच्चो, ला ताबुदु शैतान, शैतान की पूजा ना करना। अब शैतान की पूजा क्या होती है? एक तो ये है कि जैसे आजकल चर्च बना लिया गया, इबादतगाह बनाएगी वहां जो है उसकी पूजा की जाती है, एक तो ये, एक ये है कि शैतान के बताए हुए रास्ते के ऊपर चलना, ये भी उसकी पूजा है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, क्या तुमने नहीं देखा उसे जिसने अपनी ख्वाहिशात को अपना मबूत बना लिया है, जिसकी तुम अताअत करना शुरू कर देते हो और अल्लाह को छोड़ देते हो, गोया कि तुमने उसको मबूत बना लिया है। इसीलिए हमें हमारे बुजुर्गों ने समझाया, सिर्फ स्टैचू ही जो है वो मबूत नहीं है, दौलत रुपया भी मबूत बनता है, ये भी मबूत है, शोहरत भी मबूत बन जाती है, आदमी इनके पीछे जब चल पड़ता है तो ये भी उसके एक किस्म के इलाह ही है, मबूद हैं। तो हमें इन तमाम इलाह को छोड़कर उस इलाह को मानना है जिसको मोहम्मद मुस्तफा सजदा करते हैं। तो इन्नहु लकुम अदुव मुबीन, ही इज सर्टनली योर ओपन एनिमी, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है शैतान, लेकिन वो कैसे तुम्हें गुमराह करता है ये तुम्हें सच्चों के साथ रहना पड़ेगा, फिर जाके पता चलेगा, वरना यह खबीस कभी कभी नमाजें पढ़ा के गुमराह करता है। अब यह जुमला आपके लिए हजम नहीं होगा, यह इंसान को जो आबिद है उसको इस तरह से भी गुमराह करता है, इससे बचना बहुत मुश्किल है। इसे अब्दुल कादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास आ गया था, क्या कह रहा था? कह रहा था, जाए अब्दुल कादर, हम तुझसे राजी हो गए, आज के बाद तुझे हमने नमाजें माफ की। लो कोई और होता तो सारी नमाजें छोड़ देता। आपने फरमाया, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम, तुम नमाजें हुजूर को माफ नहीं हुई, नमाजें इमाम हुसैन को करबला में माफ नहीं हुई, मुझे नमाजें सिर्फ 12 साल के बाद माफ हो गई हैं। जब लाहौल पड़ा तो धुआं धुआं ही धुआं नजर आया, खत्म हो गई शाह ऊपर से, तो जाते हुए फिर जालिम जो है वो वार कर गया, तुझे तेरे इल्म ने बचा लिया। अब्दुल कादर गिलानी रहे मौला फरमाने लगे, मुझे मेरे इल्म ने नहीं बचाया, खुदा के फजल ने बचा लिया। ये अल्लाह माफी दे, आखिरी दम तक इससे बचना बड़ा मुश्किल है, आखिरी दम तक, इसलिए हम इस्तगफार करते रहते। हो सकता है कि ये खबीस आखिरी सांस निकलते वक्त हमें गुमराह कर दे, कई आदमी ऐसे हैं आखिर में गुमराह हो गए, तो इसलिए हम वक्त उससे इस्तगफार करते रहो, आखिरी लम्हा भी बड़ा मुश्किल होता है। तो ये हमारा खुला दुश्मन है भाई, ये याद रखिएगा, और अल्लाह ने ये तंबीह दे के भेजी स्पेशल, ऐसा ना हो कि ये तुमसे भी तुम्हारे कपड़े उतरवा दे, लेकिन हमने ध्यान नहीं दिया, हमने उसको फैशन के जुमरे में दाखिल कर दी। वह अनीबुदूनी, मेरी पूजा करो, मेरी इबादत करो, हाजा सिरातुम मुस्तकीम, ये है सीधा रास्ता, तो अल्लाह की इबादत करना ये सीधा रास्ता है, यह बात, तो इसलिए आप लोग सीधे रास्ते के ऊपर हो। तो आपने ईशा की नमाज पढ़ी, तरावी पढ़ी, आप सीधे रास्ते पर हो, तो जब सीधे रास्ते पर हो तो फिर क्यों कहते हो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम? वो इसलिए कहते हो कि बाज़ुकात आदमी सीधे रास्ते पे चलता चलता भूल जाता है। आपने कहीं जाना हो, आप सीधे रास्ते पे चले गए, एक एग्जिट आपसे छूट गई, आप गलत रास्ते के ऊपर चल पड़े, तो वो जो एग्जिट छूटी, वो जो रास्ता हमसे छूट गया या किसी और जगह में हम निकल गए और उतर गए भूलकर, इसलिए दुआ करते हैं, मालिक जब सीधे रास्ते पे चला दिया है तो अब मरते दम तक इसी के ऊपर चलाते रहना। ये है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। हालांकि ऑलरेडी तुम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पे हो, तो तुम्हारा ये कहना कि ऐ अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा का मतलब क्या है? मुझे इसके ऊपर अब पक्का रखना मालिक, ऐसा ना हो शैतान की तरह, शैतान सीधे रास्ते पर चला था आखिर में गुमराह हो गया, उसके नफ्स ने उसको गुमराह कर दिया,
तो ऐसी सूरत हाल ना हो, नमाजें उसने भी बड़ी पढ़ी थी। तो मुसलमानों, नमाजें पढ़ने के बाद नमाजों को बचाना भी बड़ा ज़रूरी है। तो वम ताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, आप लोग यासीन पढ़ते होगे, ये आयत इसी तरह ही गुजर जाती होगी। लेकिन हमारे इमाम, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमामों के इमाम, सब इमामों के इमाम, खुदा ने खास करम किया, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में उन्हें अपनी झोली में उठाया, अल्लाह अकबर जल्ला शानहू। ये आप जब इसे पढ़ने लगे तो पूरी रात इसी आयत के ऊपर गुजर गई, इसे ही बाम ताजुल यौम। बारहा ऐसा होता है, लेकिन ये कभी कभी कंडीशन होती है, ये बात याद रखिएगा। वो ये आयत ऐसे लगता है कि जैसे अब मेरी समझ में आ गई, आदमी फिर पढ़ता जाता है, उसी को पढ़ता रोता जाता। ये आप पे कफियत कई बार तारी हुई, उन पर जो लोग तहज्जुद पढ़ते हैं, ये उस टाइम, क्योंकि उस टाइम फरिश्ते आते हैं ना, तहज्जुद के टाइम फरिश्ते आते हैं, तो आपको आयत की समझ आती है तो फिर आपका दिल कहता है मैं पढ़ता। हुजूर पाक में भी यही होता था, हुजूर पाक भी कभी कभी एक आयत को पढ़ते ही जाते, पढ़ते ही। कभी कभी तो सरकार मिंबर शरीफ पे जलवा फरमा होते और कोई आयत पढ़ते तो फिर उसको बार बार उसे पढ़ते जाते और रोते जाते थे। तो आप लोग भी कभी, लेकिन तर्जमा आता होगा तो ना, तो इसलिए तर्जमे पे गौर किया करो। वम ताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, ऐ मुजरिमो आज के दिन अलग हो जाओ। तो मुसलमानों बस डरते रहो, मालिक की रहमत होगी तो बख्शे जाएंगे। वाला कद अदल्ला, शैतान से क्यों रोका? अल्लाह फरमाता है वाला कद अदल्ला मिनकुम, बहुत सारे तुम में से, जिबिल्लन, ये जिबिल्लन का माना यहां कहेंगे बहुत बड़ी जमात, जिबिल्लन, जीम के नीचे से, जिबिल्लन कसीरन, बहुत बड़ी जमात को, तुम में से बड़ों को इसने गुमराह कर दिया शैतान ने। तो इसलिए आउज़ु बिल्लाह पढ़ते ही रहना चाहिए। अफलम तकूनु ताखिलून, तुम लोग अकल से काम क्यों नहीं लेते? एंड डिड आई नॉट एम्फसाइज टू यू दैट यू शुड वर्शिप ओनली मी, ही हैज मिसलेड अ लार्ज ग्रुप फ्रॉम यू, डिड यू नॉट हैव एनी इंटेलिजेंस टू अंडरस्टैंड, कोई अकल नहीं है तुम में कि तुम समझो? इस शैतान ने बड़े गुमराह कर दिए हैं। सिर्फ एक ही सूरत में बच सकते हो कि तुम इसके नक्शे कदम पे नहीं, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चलते रहो और सच्चों के साथ रहो। हाज़ ही जहन्नम, ये है जहन्नम, दिस इज जहन्नम, ये जहन्नम है, अल्लती कुंतुम तुअदून, अबाउट विच यू वर वॉर्न्ड, जिसके बारे में तुम्हें तंबीह की गई थी। ये देख लो, देख लो, तुम कहते थे ना कोई जहन्नम नहीं है, कोई जन्नत नहीं है, ये लो, ये है, हाज़ ही इशारा, ये जहन्नम है, अल्लती कुंतुम तुअदून, जिसकी तुम्हें वईद सुनाई जाती थी। इस लौहा एंटर, इस लौहा मींस एंटर इट, दाखिल हो जाओ, अल यौमा आज के दिन, बिमा कुंतुम तकफरून, एंटर इट टुडे बिकॉज यू यूज्ड टू डिसबिलीव, अब दाखिल हो जाओ इसके अंदर, तुम इनकार किया करते थे, तुम इस पर ईमान नहीं लाते थे, आज दाखिल हो जाओ। अब आगे से आपको पता है कि अल्लाह पाक जब हुक्म सुनाएगा ये वहां भी बदतमीजी करेंगे। नहीं नहीं, हमारा जुर्म ही क्या है, हमने तो माना है, नबियों को माना है, हम कलमा पढ़ते थे। हम जो हुजूर पाक के मुनकिर हैं वो कहेंगे हम हुजूर पाक का कलमा पढ़ते थे। लो, अल्लाह के सामने झूठ बोल रहे, इतनी पक्की आदत पड़ गई कि अल्लाह के सामने झूठ बोल रहे कि हम तो मानते थे, हमने तो कोई जुर्म नहीं किया। तो फिर अल्लाह फरमाएगा अल यौम नख्तिमु अला अफवाहिम, खुलासा क्या इसकी, तो बड़बड़ बंद करो, इसके मुंह पर मोर लगा दो, स्टम्प बंद। तो मुंह जो है वो बंद, तो मुंह से झूठ बोलता है ना तो अल्लाह ताला मुंह कयामत के दिन बंद फरमा देगा। व तो कल्लमु नाइदीहिम, देयर हैंड्स विल स्पीक, फिर उसके हाथ बोलेंगे। मुंह तो बंद हो गया, चाहे इसको मुंह को तो बंद कर, आदमी पहले हाथ का, आदमी ज्यादा काम जो है वो बुरे हाथ ही के इस्तेमाल से करता है, पांव से तो सिर्फ चलता है, काम कम करता है, तो इसके जो है वो हाथ अब ये बोले गवाही दी। व तशहुदु अर्जुलुहुम, अर्जुलो जो है ये पाऊ को कहते हैं, लेकिन इंग्लिश वाले इसका तर्जमा करते हैं देयर हैंड्स विल स्पीक टू अस एंड देयर लेग्स विल टेस्टिफाई, और उसकी टांगे पाऊ बताएंगे, पाऊ ये बोलेंगे। लकीरें पाऊ पे भी लकीरें होती हैं, हाथ पे भी लकीरें होती हैं, अब इनको अल्लाह बोलने का किस तरह कहेगा? अब इसके मैं कई जवाब आपको दे सकता हूं, बल्कि आप भी मुझे जवाब दे सकते हैं अगर आपने सूरह यासीन पढ़ते हुए तदब्बुर किया है कि मुंह बंद हो जाए तो ये कैसे बोलेंगे, इसकी तो जुबान ही नहीं है। तो पहले मेरा क्वेश्चन ये है कि जुबान कैसे बोलती है? ये जुबान भी चर्बी है, मेरी बॉडी में और कई चर्बी के टुकड़े हैं तो उनको भी बोलना चाहिए, यहां भी कोई थोड़ी सी चर्बी तो होगी, ये भी ये गोश्त थोड़ा सा मिलता जुलता तो है, तो इसको बोलना चाहिए। नहीं नहीं, ये नहीं बोल रहा। तो ये जुबान कैसे बोल रही है?
तो उसने कुछ हुक्म दिया है, कोई ऐसा माहौल पैदा किया है कि ये चर्बी का टुकड़ा बोल रहा है। तो जिसने यहां माहौल पैदा कर दिया कि ये चर्बी का टुकड़ा बोल रहा है, तो वो वहां कुछ माहौल पैदा कर देगा कि ये बोलने लग जाएगा जिसमें हड्डी का भी हिस्सा है। एक जवाब। दूसरा, कभी पुराने दौर में आपने देखा हो, शुरू शुरू में जब चला था तो ये शादियों पे लेकर आते थे गाने बजाने वाले, तो उनके पास इतने इतने बड़े तवे होते थे, तो वो तवे रखते थे, तवे के ऊपर सुई रखते थे एक छोटी सी, वो सुई जब चलती थी तो तवा यूं घूमता था, फिर उसके ऊपर एक स्पीकर होता था तो उससे फिर गाने की आवाज आती थी। तो वो जो ही सुई उस तवे के ऊपर रखता था तो वो तवे में से गाना बाहर आ जाता था, गाने की आवाज आने लग जाती थी। तो बस जिस तरह तुम्हारे पास सुई है, हाल उस तवे में क्या होता था, लकीरें होती थी, उस लकीरों में साउंड होती थी। ये जर्मनी की बहुत टॉप की कंपनी थी जो शुरू में बनाती थी, जर्मनी की कंपनी शुरू हुई, फिर आगे वो फैलते गए, फिर अब खत्म हो गए। उसके बाद सीडी आई थी, तो सीडी के ऊपर लाइट पड़ती थी, काम सेम ही है, पहले सुई से लेते थे फिर लाइट से लेते थे। तो सुई जब उस लाइन पे आती थी तो लाइन का गाना जो होता था वो बोलता था जो उसके अंदर है। कयामत के दिन खुदा ताला अपनी कुदरत की सुई इन लाइनों पे ऊपर रख देगा। अब जो जो चलती जाएगी ये बताते चले जाएंगे कि तुमने क्या क्या काम किया है अपने हाथ के साथ, क्या क्या काम किया है, ये बताएगा। हर शय जो है वो इसके अंदर है। तेरे पांव कहां चल कर गए हैं, तेरे पांव खुद बताएंगे। दूसरी बात है कि अल्लाह ताला इनको बोलने की ताकत दे देगा। अल्लाह ताला ने बारहा ऐसी चीजों को बोलने की ताकत दी है कि जो नहीं बोल सकते। अब पत्थर आपके हमारे इलम के मुताबिक नहीं बोलते, लेकिन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अबू जाल जब पत्थर कंकर लेकर आया मुट्ठी में बंद करके, तो बोला कि मेरे हाथ में क्या है। आपने फरमाया मैं बताऊं तेरे हाथ में 11 कंकर हैं या कंकर खुद बताएं कि मैं कौन हूं। आपने उसको बता भी दिया और बेवकूफ आदमी तो समझे ही नहीं है, कहने लगा जी ये खुद बताएं कि क्या है। भाई वो बता तो रहे हैं कि तेरे हाथ में 11 कंकर हैं, लेकिन नहीं, बेवकूफ की अकल ही नहीं होती। तो जब हुजूर कह रहे हैं कि मैं बताऊं कि तेरे हाथ में 11 कंकर है या कंकर खुद बोले, कहने लगा ये खुद बोले। तो कंकरों में से आवाज आई अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं है। या रसूलुल्लाह आप अल्लाह के रसूल हो, यूं उसने नीचे फेंक दिए। आप पत्थर नहीं बोलते, लेकिन खुदा ताला ने उसको गुयाई दे दी, वो बोले, इसने सुने, बहुजाल ने भी सुना, सरकार तक भी आवाज गई। तो अल्लाह ने ये पत्थर बोलते नहीं लेकिन इनको गुयाई दे दी। फिर हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं जानता हूं उस दरख्त को, जब मैं और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इकट्ठे जाया करते थे तो वो दरख्त जो है वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर सलातो सलाम पढ़ता था और मैं सुनता था। अब दरख्त नहीं बोलता पर खुदा गुजाई दे रहा है, तो जो यहां उन चीजों को गुजाई दे रहा है जो नॉर्मली नहीं बोलती, तो कयामत के दिन वो इनको भी गुजाई देगा। तो मुंह पे लगा देगा सील, हाथों को बोले कहेगा बोलो तुम, अब तुमने अपने हाथों की गवाही अपने जिम्मे लेनी है। यही तो है हमारा नबी, जहां दूसरे फंसते हैं नबी ऐसा हल बताता है कि हम वहां से आराम से निकल जाते हैं। हजरत युसैरा नाम याद रहेगा, हजरत युसैरा रदी अल्लाह ताला अनहा बीवी हैं, क्या इबादत करती थी औरतें। तो हजरत युसैरा रदी अल्लाह ताला अनहा से सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं तुम अपनी उंगलियों के पोरों से तस्बीह तहलील तहमीद शुमार किया करो, पूरे अनामिला, ठीक है, ये इनसे शुमार किया करो, क्या पढ़ा करो उंगलियों के पोरों से। अब सरकार ने जब ये फरमा दिया, मालूम ये हुआ कि औरतें जो हैं वो तस्बीह को जानती थी, तहलील को जानती थी, तहमीद को जानती थी। तस्बीह सुभान अल्लाह को कहते हैं, तहलील ला इलाहा इल्लल्लाह को कहते हैं, तहमीद अल्हम्दुलिल्लाह को कहते हैं। मालूम हुआ कि सहाबिया जो थी औरतें वो ये पढ़ा करती थी, तो सरकार फरमाते हैं इनसे शुमार करो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। अब आपने देखा पुराने बंदे जो ही मस्जिद में बैठते तो बिल्कुल, हालांकि उनके पास तस्बीहें होती हैं पर वो यूं पढ़ती हैं औरतें भी और मर्द, सुभान अल्लाह सुभान। खास तौर पे ये बाकी वज़ाइफ जो है, हजरत अबू हुरैरा ने एक पूरा धागा बनाया हुआ था, धागों पे गांठे लगाई हुई थी, एक सहाबिया थी उन्होंने गुठलियां जोड़ी हुई थी, तो ये सहाबा करते थे। लेकिन ये सरकार ने खास तौर पे फरमाया क्यों, जब कयामत के दिन हाथों को बोलने का कहा जाए तो तुम्हारे हाथ ये कहें कि ये सुभान अल्लाह पढ़ा करते थे, ये ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा करते थे, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा करते थे, तो इसलिए इनको भी शुमार करो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह और सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो भाई कुफार के हाथ बोलेंगे
या मुजरिमों के हाथ बोलेंगे कि ये तो चोरी करते थे, ये करते थे, ये करते थे, लेकिन मुसलमानों तुम्हारे हाथ बोलेंगे कि ये उठते थे मस्जिद में, कानों तक बुलंद होते थे, फर्ज नमाज के लिए, नफिल नमाज के लिए हमें ये बुलंद करते थे, तरावी के लिए हमें ये बुलंद करते थे, कुरान पाक को हाथ लगाते थे, हाँ हम कुरान पकड़ते थे, और इसलिए मैं कहता हूं कुरान के ऊपर पक्के हो जाएं, हाथ तुम यहां लगा दो। कभी तुमने, हाँ कभी क्या, सारे सिटीजन बैठे हो माशाल्लाह, तुम लोगों ने फिंगरप्रिंट दिए कितनी बार, तुम पहले फिंगरप्रिंट दे के गए, फिर आए, फिर दिए तुमने, फिर ग्रीन कार्ड के दिए, फिर तुमने सिटीजन के दिए, तुमने फिंगरप्रिंट, तो फिंगरप्रिंट जब दिए थे तो कैसे दिए थे, वो एक मशीन के ऊपर अंगूठा रखा था, तो वो फिंगरप्रिंट वहीं थे नहीं, अंगूठा यहां रखा था, फिंगरप्रिंट कहीं और गए थे, तो अंगूठा तुमने यहां रखा, फिंगरप्रिंट तुम्हारे सर्वर में जाके सेव हो गए, तो कुरान जब पढ़ने लगो तो कुरान पे उंगलियां रखो, उंगली यहां रखोगे, फिंगरप्रिंट तुम्हारा लोहे महफूज में महफूज हो जाएगा। तुमने कभी देखा पुलिस वाले को, पुलिस वाला जब तुम्हारी गाड़ी को रोकता, सबसे पहले तुम्हारी गाड़ी के शीशे पे हाथ रखता, पिछली बैक लाइट के ऊपर यूं हाथ रखता, वो हाथ क्यों मारता पीछे, पागल है, अगर कोई आगे जाके मसला हो जाए तो मेरे फिंगरप्रिंट इसकी गाड़ी के ऊपर सेव रहे कि मैंने इसकी गाड़ी को हाथ दिया था। इसके अलावा भी पता चल जाता पीछे कि वो उसने तुम्हें रोका है, नंबर क्या, फिर भी वो यूं हाथ जरूर मारेगा, हाथ मारता ताकि उसके फिंगरप्रिंट रहे। मुसलमानों कुरान पढ़ो, मस्जिद के दरवाजे को हाथ लगाओ, यहां चीजों को हाथ लगाओ, ताकि कयामत के दिन फिंगरप्रिंट्स तुम्हारे लोहे महफूज पे, यानी जो सर्वर है, अब वो सर्वर कहीं भी है, कहीं भी सर्वर है, वहां जाकर सेव हो जाएं, और कयामत के दिन ये फिंगरप्रिंट जो है वो तुम्हारे जाहिर हो, और ये तुम्हारे हाथ बताएं हमने खाना काबा को छुआ है, हम गए हमने हजर अस्वद को छुआ है, हमने रुकने जबानी को छुआ है, हमने रुकने शामी को छुआ है, हमने जो है मोहम्मद मुस्तफा की जाली को हाथ लगाया है, हमने कुरान को हाथ लगाया है, हमने गरीबों को सहारा दिया है, हमने बूढ़ों को सहारा दिया है, हमने मस्जिद को साफ किया है, हमने कुरान को छुआ है, हम नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद का दरवाजा खोला है, हम ये तुम्हारे हाथ बताएं। तो मुसलमानों ये बच्चों को सिखाया करो, इसलिए हमारे पुराने लोग हाथ लगाते थे और चूमते थे, अब तो खैर चूमना शुरू हो गया, तो वो चूमते थे, हाथ लगाते थे ताकि कयामत के दिन ये हाथ जो है वो गवाही दे। तो बीबियों कितनी बड़ी हिस्ट्री है कि मेरा नबी हजरत युसैरा रदी अल्लाह ताला अन्हा से कह रहा है कि तुम हाथों की पोरों से जो है वो शुमार करो ताकि गुनाह साखित हो जाए। अल्लाह अकबर, चल्लाश अल्लाह अकबर। तो इसलिए ये जो सुभान अल्लाह, इसको कहते हैं तस्बीह फातिमी। मैं तो कहता हूं ये तस्बीह फातिमी तो है ही औरतों के लिए विटामिन्स, ये खास शीशी सिर्फ हुजूर ने औरतों को दी है, ये जो तस्बीह फातिमी है, हम लोग पढ़ें या ना पढ़ें, लेकिन हर बीबी के लिए जो सहरी बनाती है, जो इफ्तारी बनाती है घर में, उसके लिए ये विटामिन की गोली है, जो तैयार करदा बाय मदीना शरीफ और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर पाक ने तैयार की अपनी बेटी के लिए, क्योंकि बेटी गई थी एक गुलाम नौकरानी नौकर लेने के लिए कि जो घर का काम करे, मैं अब पानी ला नहीं सकती, मैं अब आटा पीस नहीं सकती, वो नौकर लेने गई थी। तो सरकार को जब मालूम हुआ तो आपने बेटी को नहीं दिए, दूसरों को बांट दिए, कहा बेटी दूसरे ज्यादा हकदार हैं, और बेटी से कहा बेटी जब तू दिन का काम करके थक जाए ना तो फिर मैं तुम्हें बताता हूं ये 33 बार सुभान अल्लाह और 33 बार जो है अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाह अकबर और ला इलाहा इल्लल्लाह आगे वो पढ़कर पूरा सो कर दे बेटी, अल्लाह तेरी सारी थकान को दूर कर देगा। ये खास नुस्खा था जो एक सबसे बेहतरीन बाप ने अपनी बेटी को दिया है। तो हम सब कलमा पढ़ने वाली जो औरतें हैं उनके उनकी बेटियां हैं और हम सब के सब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हैं। तो मुसलमानों ये खास तौर पर भी, इसलिए आप बीबियां सुन लो, आज अपने हाथों को पकीजा करना, अपने हाथों से गुनाहों को साकित करना, और आप भी सुन लो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और ये हर नमाज के बाद पढ़ो। अल्लाह ताला तुम सब पे अपनी रहमत नाजल फरमाए। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا محمد وآبائه محمد وآل محمد وصحبه محمد وبارك وسلم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رحمن الرحيم ہماری آج کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما پروردگار عالم یہ لوگ قرآن سننے کے لیے بیٹھے رہے ہیں یا اللہ تعالی ان کا سینہ قرآن کے لیے کشادہ فرما دے مالی قرآن پڑھنا قرآن سمجھنا اور اس پہ عمل کرنا ہم سب لوگوں کے لیے آسان فرما یا اللہ تعالی یہ بچیاں اور بچے سب بیٹھے رہے ہیں مالک ان کو عملی زندگی میں کامیابی سے ہم کنار فرمانا مالک اے اللہ پاک جو لوگ اپنا وقت نکال کے آئے ہیں اور بیٹھے ہیں یا اللہ تعالی ان کے وقت میں بھی اور ان کی صحت میں بھی برکت پیدا فرما دے مالک اے اللہ پاک سارے کام ان سب کے لیے آسان فرما دے جن جن لوگوں نے کامنٹس میں دعا کے لیے کہا آپ سب کے نام یاد تو نہیں رہتے یا اللہ پاک جس نے جو دعا کے لیے کہا ہے سب کی دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے پروردگار عالم
वो टूटी हुई दीवारें, वो गिरी हुई छतें हैं, वो फिलिस्तीन के मुसलमान, या अल्लाह ताला उन पे खास करम फरमा दे मारे। ऐ अल्लाह पाक, मुसलमान जहाँ भी जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं, यह सिर्फ वहीं की अलामत नहीं बल्कि अपने मुल्कों में भी मुसलमान बड़े परेशान हाल हैं। या अल्लाह ताला मुसलमान जहाँ है उस पर रहमत नाजल फरमा मालिक। या अल्लाह सबके रिस्क में बरकत पैदा फरमा, जान माल औलाद में बरकत पैदा फरमा, सारी जिंदगी अपना मोहताज रखना, दुनिया की मोहताजी से निजात अदा फरमाना, शैतान के शर से वहाँ दिन के असर से महफूज फरमाना। या अल्लाह पाक, हमें जहाँ जहाँ लोग सुन रहे हैं, या अल्लाह ताला उनकी जो दुआएं हैं, इन लोगों की आमीन और उसकी अपनी आमीन का सदका वह दुआ अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह पाक, रमज़ान में बड़ी उम्मीदें होती हैं कि तू दो कोई दुआ तू रिजेक्ट नहीं करेगा। ऐ परवरदिगार आलम, सबकी दुआओं पर कुन फरमा और दुआएँ कबूल फरमा। या अल्लाह, बीमार है तो शिफा अता फरमा, बेघर है तो घर अता फरमा, मकरूज है तो बारे करे से निजात अता फरमा। या अल्लाह ताला, बे औलाद है तो साले औलाद अता फरमा, और जिनके बच्चे बीमार हैं शिफा कुल्ली अता फरमा। जब वक्त आए तो खातिमा ईमान पे फरमाना, और जब जा रहे हो तो ये कलिमा जुबान पे जारी फरमाना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहम्मदी वाली वसल्लम।